भाई ने फ़ोन नहीं उठाया, सलमान भाई खेत में था कहीं। तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है आप सबका? आई होप यू आर ऑल फाइन। सो लेट्स स्टार्ट अवर व्लॉग। तो अभी मैं घर से निकल चुका हूँ यार। तो अभी उन्होंने मुझे कॉल की थी, सादिक ने भाई ने भी कॉल की थी और हुज़ैफ भाई ने भी कॉल की थी। बोल रहे थे कि जल्दी आओ यार, तो चलते हैं वीडियो बनाने। टाइम हुआ 5:43, तो निकल चुका है हम घर से। अब करते हैं आज नाइट राइड करेंगे ज़रा यार बाइक पे और यहाँ गाड़ी पे। तो यार चलते हैं हम यहाँ से आज, तो देखते हैं क्या सीन रहेगा आज का। तो चलो बने रहे वीडियो में। तो फ्रेंड्स यार, आपको जैसे मैंने बोला था ऊपर यार कि आज हमने बाइक की राइड करनी है यार। तो हम यहाँ से हम ऊपर से ज़रा बाइक राइड करने के लिए आए थे, आगे तक जाएंगे बाइक पे यार। तो फिर उसके बाद हम ऊपर जाते हैं गाड़ी से। और ऊपर एक ऐसी जगह है यार जहाँ पे हम आज जाने वाले हैं। बहुत अच्छी जगह है यार। आई होप यू आल्सो लाइक दिस प्लेस, दैट प्लेस यार। दिस प्लेस नहीं, इंग्लिश अभी हमारी उल्टी है यार, मगर काफ़ी अच्छी है हद तक। चलो यार करवाते हैं आपको एंजॉय राइड का यार। गाइस यार ये सीन रहता है हमारा जब हम राइड करते हैं, पूरे खड़े राइड। खड़ा हो गया हूँ यार, बंदा पीछे एक आगे है। हेलो गाइस, छेती फाड़ लो कर दो, छेती बराबर छेती। एंजॉय यार। काफ़ी मज़ा आ रहा है यार। खड़े बाइक पे कभी रहा हूँ नहीं हूँ मैं यार। आज बाइक पे मैं खड़ा भी रहा, क्योंकि यार इसको 2 ही सीट है, 2 ही बंदों के लिए, तो तीसरा बंदा खड़ा रह सकता है यार। आगे से जंप था यार, स्पीड ब्रेकर। दिखाते आगे का व्यू आपको यार। तो यहाँ तक आए थे हम राइड करने के लिए। अब चलते हैं यहाँ से वापस। यहाँ पे बोलते हैं जलापुर, दिखा देते हैं कहाँ तक आए थे हम। उतना क्लियर दिखाई नहीं देता है यार, क्योंकि अंधेरा हो गया। यार सनसेट भी हो चुका है यार, ये देख सकते हो आप। तो फ्रेंड्स यार चलते हैं हम यहाँ से वापस ऊपर के लिए। और ऊपर से हमने गाड़ी में जाना है, क्योंकि बहुत ऊपर जाना है। बाइक की आवाज़ सुन लो यार, बस और कुछ नहीं।
मस्त राइड कर रहे हैं। काफ़ी सर्दी है तो हम पहुंच चुके हैं स्कूल में। स्कूल में नहीं, स्कूल के पास। आज हम 2 ही बंदे हैं, बिकॉज दूसरे बंदे कहीं गायब हैं आज 2 दिन से, इसलिए आज हम 2 ही व्लॉग शूट कर रहे हैं। फ़ोन किया था इदरीस भाई को भी, सलमान भाई को भी, बट वो आए नहीं। तो फ्रेंड्स यार पहुंच गए हम अपनी मार्केट में यार। दिखा देता हूँ आपको एक बार अपनी मार्केट यहाँ की। ये रही बोंजवा की जामिया मस्जिद। यहाँ से पूरा विलेज नहीं दिख रहा है, जहाँ पे हम जा रहे हैं वहाँ से आपको हम पूरा विलेज दिखा देते हैं। ये निकले हम गाड़ी में, यहाँ से हो गई स्टार्ट। तो चलते हैं हम ऊपर, काफ़ी दूर जाना है यार। तो फ्रेंड्स यार चलते हैं हम अब यहाँ से ऊपर। ऊपर हमने जाना है, जहाँ पे जाना है वहाँ पे बोलते हैं मीरपुरा यार। सादिक भाई को भी पहुँचाना है, किसी के सादिक भाई को लाना है कि पहुँचाना है अभी हमें पता नहीं है यार। तो यार वहाँ से आपको हम अपने पूरे नाली, जहाँ पे मैं रहता हूँ यार, जहाँ पे मैं रहता हूँ वहाँ पे नाली बोलते हैं यार। जगह का नाम ही ऐसा है यार, कुछ गलत मत समझ लेना, अच्छी नाली है यार, यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं। तो यार वहाँ से आपको पूरा व्यू दिखाते हैं पूरे नाली गांव का। तो फ्रेंड्स यार जैसे आपको हमने बोला था कि हमने ऊपर मीरपुरा जाना है और वहाँ से हम कहीं ऐसी प्लेस पे जाएंगे यार, बहुत ज़्यादा अच्छी जगह है वहाँ पे यार। तो हम वहाँ पे जाना चाहते थे यार, लेकिन मगर बहुत ज़्यादा अंधेरा हुआ यार, तो अब हम घर आ गए यार। और वीडियो भी अपलोड करनी थी यार, तो इसलिए यार अब हम वहाँ पे कल जाएंगे और वो वीडियो कल आ जाएगी यार। तो यार अगर आपको वीडियो ये वाली अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना यार। अल्लाह हाफिज़।